आओ बैठिए, वहाँ तक ड्रॉप कर दे आपको, आगे तक। नो चार्ज, निःशुल्क, फ्री फ्री। Free? हाँ Okay, thanks. फ्री। Can you take this? Thank you very much. चलिए देखते हैं। अभी थोड़ा सा ना समझते हैं मैटर यहाँ पे क्या लोचा है बाइकों वालों का। फिलहाल में मेरी भी बाइक है। कोई है? हरैल घाट निःशुल्क सेवा, फ्री में। अरे हमको जाना है उधर, मैवा जाना है। अब सोच रहे कोई मिल जाए तो लेते चले। फ्री में ले चलेंगे। हाँ यार कोई नहीं मिल रहा है फ्री में भी, कोई ले चलने पे भी। मतलब आई थिंक हमें बस उस पार जाना है, तो कोई मिल जाए उसको ड्रॉप कर दें। तो देखिए ये छतना घाट, इधर देखिए गंगा आरती की तैयारी हो रही है और शाम भी हो रहा है। ये बॉटल कैसे दे रहे हैं? हाँ ये बैटरी वाली 100 रुपये। अरे यार इसमें तो वो पानी भर के मिल जाता है 50 रुपये में, डिस्टिल वाटर। वो नारियल ओरियल कैसे दे रहे हैं आप? 50 रुपये तो सस्ते दे रहे हैं बहुत। अरे अंकल जी, हर महादेव। अंकल जी क्या ले रहा है भाड़ा है आपका? कितना ले रहा है? 1000 रुपये। कहाँ छोड़ेगा आप लोगों को? कहाँ से आए हैं आप लोग? आप पकड़े रहिए, नहीं गिर जाएंगी। अच्छा नागेश्वर घाट। अरे भाई पांटुल पुल 29 10 सिटी पांटुल पुल। क्यों रे बच्चों क्या हाल है? वाह ये देखिए सनसेट प्लस पांटुल पुल, गंगा मैया। देखिए कि मतलब इन पे जो है, इन पे देखिए इन सबों पे मतलब कितने प्लास्टिक आके टिके हुए हैं। सब देखिए जो दिख रहा है ना, सब पे प्लास्टिक कितने टिके हुए हैं। आओ बैठिए, वहाँ तक ड्रॉप कर दे आपको, आगे तक। नो चार्ज, निःशुल्क, फ्री फ्री। Free? हाँ Okay, thanks. फ्री। Can you take this? Thank you very much. वेयर फ्रॉम यू? France. फ्रांस। How many days in Prayagraj? I arrived yesterday. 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 Oh. Today. Yeah, 1 month. I'll be honest. हाँ I am going just near the bridge. हाँ Yeah, the policeman don't want I cross over there. हाँ It's only one way. वन वे।
but I have to go over there. But as you want, if कॉटेज ने कॉटेज नेम no, not hotel, it's a tent. टेंट सिटी Tent. डोम सिटी नहीं ना So just near the bridge. The second one. But as you want, I can walk. गौरव शर्मा आपका इंतजार कर रहे हैं। प्यारी राजपूत Can walk as you want. ऊपर से चल रहे हैं Okay. आशा देवी 700 million people visit in महाकुंभ Yeah, 100 million. Yeah. 400 million. हाँ Incredible. अभी जो बैठे हैं ये अब फ्रांस से आए हैं तो थोड़ा सा यू टेल लोकेशन देन हम ड्रॉप कर दे रहे हैं ठीक है No hotel, tent. हाँ Near the bridge. हाँ भाई मतलब भारत से लोग कुछ लोग स्नान नहीं कर रहे हैं तो देखिए फ्रांस से आपका इंतजार कर रहे हैं। राजकुमार यादव The bridge. इधर चले इधर Do you want a selfie? इनका लोकेशन देखें That's a very just when I am arrived. It's just पीछे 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 100 पीछे meters. No, it's okay. I can walk. बैठिए बैठिए अब छोड़ दे रहे हैं You see location? So just 20 meters. 60 meter.
meter. और 50 मीटर 30 This, yeah. I don't know, it's the first time for me. 20 then Maybe, yeah. Do you want a selfie? Can I take selfie? बिल्कुल ऐसी। अभी जो मिले हैं ना, फ्रांस से आए हैं महाकुंभ में, तो इनसे फीलिंग्स पूछते हैं, कैसी फीलिंग? Feel? हाँ, फीलिंग्स। Good feeling, yeah. Good feeling? Good people. But too many. I am a lot of tired. हाउ मेनी ईयर ओल्ड? 2 days only. नहीं नहीं, योर एज हाउ मेनी ईयर ओल्ड? My age 62. 62, यानी 62 62 साल के हैं और महाकुंभ आ गए हैं। And I am traveling alone. रुक जाए एक सेकंड। हमने इनको Okay. गंतव्य स्थान पे ड्रॉप कर दिया और ये हमसे सेल्फी मांग रहे हैं, यानी हमारे साथ सेल्फी लेने को बोल रहे हैं। तो फटाक से थोड़ा सा इनसे हम बात करते हैं और इनसे सेल्फी लेते हैं। सेल्फी लेने के बाद फिर थोड़ा सा इनसे पूछेंगे महाकुंभ प्रयागराज के बारे में, कैसा इनका एक्सपीरियंस रहा। फ़िलहाल में फ्रांस यही नहीं है, जर्मनी, फ्रांस का मतलब है जो आईफिल टावर है पेरिस फ्रांस में, वो सब वहाँ से समझिए कि 65 साल के वृद्ध पुरुष कह सकते हैं आ गए हैं हमारे महाकुंभ प्रयागराज में। तो हमारा भी फ़र्ज़ है कि इनकी थोड़ा सा सेवा की जाए, इनको थोड़ा सुविधा उपलब्ध कराई जाए। सब जगह तो प्रयागराज में लूट मची है भाई साहब, बहुत लूट मची है। बाइक वाले हों, कॉटेज वाले तो मतलब 32,000 40,000 1 लाख रुपये कॉटेज वाले एक कॉटेज का ले रहे हैं। सोचिए इतना। Young girl. I travel alone. Okay, thanks a lot. हमने ड्रॉप कर दिया और कुछ हमने भी मतलब सेल्फी लिया। देन ये खुद बोल रहे थे कि भाई हम सेल्फी टेक सेल्फी और फोटोज़ ले लिया गया। भाई तो ये जो जिनको देख रहे हैं ना, फ्रांस से आए हैं और फिलहाल में भटक रहे थे, तो हमने ड्रॉप कर दिया। बट डर रहे थे कि मतलब हम इनसे चार्ज लेंगे, फीस लेंगे। हम तो कब से खोज रहे हैं कोई मिल जाए फ्री में ले चलने के लिए अरैल घाट। तो ये अरैल घाट DPS के जस्ट लोकेशन के सामने इनको हमने ड्रॉप कर दिया। और यहाँ पे देखिए ये बाय। जय श्री राम। See you next time. हाँ, जय श्री राम, जय श्री राम, Yes, Sriram. जय श्री राम। Yes, Sriram. ओके डन बाय। ऐसे मतलब कितने लोगों को हमने ना से ड्रॉप कर दिया फ्री में, और कभी कभी मिल जाता है तो ले भी लेते हैं भाई। ऐसी नहीं है, पेट्रोल कहाँ से भरवाएंगे। सोचिए 70 किलोमीटर बाइक चल चुकी है आज, तो 2 लीटर पेट्रोल यानी 200 रुपये कमाई यूट्यूब पे घंटा। और संगम घाट संख्या 44 संगम घाट का है। अरे पार्किंग तो हमको रिटर्न कर दिया पुलिस वाला। अरे भाई ऐसा ना इंसाफी मेरे साथ। तो नहीं चलेगा। ऊपर से देखिए नज़ारा टेंट सिटी का, क्या नज़ारे हैं। कल तलक था ये मेरा अब हमारा है।
सोमेश्वर महादेव। सोमेश्वर महादेव। भाई तेरा साथ हो तो मुझे क्या कमी है, अंधेरों में भी चढ़ गई रोशनी है। तेरा साथ है तो मुझे क्या कमी है, अंधेरों में रोशनी है। इसके कॉटेज सब हट रहा है भाई। आप गलत, हम आपको नहीं बताएंगे। ये जान लीजिए, आप किसी से पहले पूछिए, उसके बाद आप बताइए। क्या मैटर हो गया? छोड़ दे यार। आइए, ज़्यादा दूर नहीं जाएंगे, बस सामने देख रहे हैं खम्मा, वहाँ तक ड्रॉप कर दे रहे हैं। स्वामी टेकाऊराम चिकित्सालय, रानी दुर्गावती। तेरा साथ हो तो मुझे क्या कमी है, अंधेरों में ही रोशनी है। आइए सर, धन्यवाद, वेलकम भैया। अब क्या करें क्या ना करें, ओम द्वार।